Okay guys, so new game is about to start and it is with some Chinese or someone, I think Tam Hun Tam Hun Tam. His name is must be like actually आगे वाला नाम पीछे लिखता है ना, तो हाँ Hun Tam ही होगा इसका नाम। चलो स्टार्ट हो रही है न्यू गेम एंड ये थोड़ी बहुत मेरे कम पावर वाले पिछली गेम में हार गया था ना, इसलिए इन्होंने कम पावर थोड़ी दी। ये क्या मतलब है, इसने एबिलिटी जगह से भी नहीं चूज़ की। That's quite interesting thing. Okay, but इसकी रैंकिंग मेरे से 0 है। मेरी रैंकिंग मेरे लेवल वन ही हैज़ अ ड्रैगन एंड दिस वन व्हिच आई एक्चुअली लाइक इस स्वॉर्ड के लिए मैंने पे कर दिया था, पर बाद में मुझे इस स्वॉर्ड में मतलब बस शैडो पावर अच्छी लगती है, मतलब इतना कोई अच्छा नहीं है इस शो में। सिंपल स्वॉर्ड है, मतलब कोई इतनी वो नहीं है, यू नो सिंपल। जितने भी इसमें हथियार हैं उसकी मतलब एक प्रॉब्लम है, उसके बाद ना सब जानते हैं कि वो यूज़ कैसे होता है। इसका मेरे को ना यूज़ करना होता है हमेशा यूनिक हथियार, जैसे मैंने अभी यूज़ करता हूँ अपना जो मेरा सबसे बेस्ट लाइक कांटेदार खाड़े ठोक के रख देते हैं लोग। अरे यार फिर मेरे हथियार के अब पता, एक तो मेरे हथियार चले जाते हैं ना, तो मैं करना क्या मैं ये नहीं समझ पाता हथियार। यार पता है हथियार से मैंने मतलब काफ़ी बहुत बनाया, अब शैडो पावर यूज़ करके जब चूतियों को मारना पड़ता है। अदरवाइज़ इन लोगों के लिए मैं अपने हथियारों को यूज़ तक ना करूँ। सोचो तक ना कि मेरा शैडो पावर भी है, ऐसे अजीब से होते हैं। मेरे हथियार ना मेरे से जाना तो मज़ा ही आता, मतलब हथियार चिपक जाना चाहिए, ऐसा होना चाहिए कुछ। बहुत मार रहा है बेटा तुम्हें। अरे लास्ट टाइम पे छोड़ दिया साले ने। चल भाई यार और ज़्यादा पावरफुल कुछ होता नहीं बड़ा। मैं अब मैं मेरे को इसने गुस्सा दिला दिया, मुझे गुस्सा दिला। मैं चाहे जो भी हो जाए बिना शैडो पावर के मारना मुझे इसको, और जल्दी नहीं मारना, क्योंकि अगर इससे शैडो पावर स्टार्ट कर दी तो मैं नहीं लगता बिकॉज जो एक्चुअली क्या है ना, शैडो पावर जो ड्रैगन स्वॉर्ड है ना, ये ड्रैगन स्वॉर्ड का शैडो पावर बहुत तेज है, मतलब मैं भी यूज़ करता हूँ। मेरा सबसे तेज हथियार वो रहता था एक टाइम पे, जब मेरे पास ये कांटेदार आया था ना, तो उसके बाद मैंने इसके लिए मैंने स्पेशली पे करा तो मेरे को अच्छी लगती थी, डिज़ाइन अच्छा है एक्चुअली इसका। करेक्ट। ओके गाइस, सो आई हैव वॉन दिस केस, आई मीन यू नो लाइक राउंड। एक्चुअली मैं वकील भी हूँ ना एक तरीके का, लाइक पार्ट टाइम वकील भी हूँ मैं, तो थोड़ा बहुत आदत हो गई केस करने की। करेक्ट। ओके।